कि आपको शोल्डर पेन अभी आई है, आपका शोल्डर पेन चुटकियों में गायब हो जाएंगे। फिर भी एक स्टिक की मदद से एक स्टिक लीजिए, नीचे और ऊपर हाथ में ऐसा पकड़िए, उसके बाद उसको नीचे से ऊपर की तरफ पुश करिए। जो शोल्डर में आपके पेन है वो शोल्डर की साइड में ऊपर साइड से पुश करिए। आप दोनों साइड भी कर सकते हैं ये वाइट ट्विस्ट को यूज, दोनों हाथ के लिए। अगर आप ये करते हैं तो आपका शोल्डर पेन चुटकियों में गायब हो जाएंगे। थैंक यू।